तो दोस्तों, हम आ गए हैं एक न्यू कहानी को लेके। तो आज की कहानी है एक लोमड़ी की। तो एक समय की बात है, एक घने जंगल में कई तरह के जंगली जानवर रहते थे। हर जानवर का अपना अपना स्वभाव और आदतें थी, लेकिन उनमें से एक लोमड़ी थी जो बहुत चालाक और धूर्त थी। वह हमेशा किसी न किसी तरह से दूसरे जानवरों को बेवकूफ बनाकर अपना पेट भरती थी। एक दिन जंगल में शेर, हाथी, हिरण, बंदर और कई अन्य जानवर एक बड़ी सभा के लिए इकट्ठा हुए। सभी जानवरों ने मिलकर तय किया कि जंगल में सबको शांति से रहना चाहिए और कोई भी किसी को परेशान नहीं करेगा। सबने इस पर सहमति जताई और वादा किया कि वे मिलजुल कर रहेंगे। लेकिन लोमड़ी की नीयत ठीक नहीं थी। उसने सोचा, अगर सभी जानवर आपस में मिलकर रहेंगे तो मैं कैसे अपना फायदा उठा पाऊंगा। उसने एक चाल सोची और रात में गुपचुप जाकर शेर के कान में कहा, महाराज, हाथी और बंदर मिलकर आपके खिलाफ एक योजना बना रहे हैं। वे आपको जंगल से बाहर निकालना चाहते हैं। शेर यह सुनकर क्रोधित हो गया। उसने अगली सुबह सभा में जाकर जोर से दहाड़ लगाई, कौन है जो मेरे खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है? मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। हाथी और बंदर हैरान रह गए और बोले, महाराज, हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। यह किसी की चाल है। तभी लोमड़ी ने चालाकी से कहा, अगर आप मुझे अनुमति दे तो मैं पता लगा सकती हूँ कि असली दोषी कौन है। शेर ने अनुमति दे दी और लोमड़ी ने अपनी योजना के अनुसार सभी जानवरों को आपस में लड़वाने की कोशिश की। उसने एक जानवर से दूसरे जानवर के बारे में गलत बातें फैलानी शुरू कर दी। धीरे धीरे जंगल में शांति भंग हो गई और सभी जानवर एक दूसरे से लड़ने लगे। लेकिन एक दिन बंदर ने लोमड़ी की चालाकी का भेद खोल दिया। उसने सभी जानवरों को इकट्ठा किया और कहा, दोस्तों, यह सब लोमड़ी की चाल है। वह हमें आपस में लड़वाकर अपना फायदा उठाना चाहती है। सभी जानवरों ने मिलकर लोमड़ी को घेर लिया और शेर से कहा, महाराज, यही असली दोषी है। इसने हमें आपस में लड़वाया है। शेर को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने लोमड़ी को सजा दी। लोमड़ी को जंगल से बाहर निकाल दिया गया और सभी जानवर फिर से मिलकर शांति से रहने लगे। तो इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि चालाकी और धोखे से किसी का भला नहीं होता। सच्चाई और एकता से ही जीवन में शांति और सुख पाया जा सकता है। तो इस कहानी से अच्छी लगी है दोस्तों, तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।